जब तक हूँ या जब नहीं हूँ, पर हमेशा आपके साथ हूँ, कभी भी कहीं भी। मैंने होम्योपैथी से आज तक जो भी ज्ञान अर्जन किया है वह समाज के अंतिम पंक्ति में खड़े अंतिम व्यक्ति तक सरल सुलभ समाधान के रूप में पहुँचे, यह मेरा दृढ़ निश्चय है। मैं इस कार्य को सफल स्वरूप देने में लगा हूँ। समाज के उत्थान के इस कार्य में मैं आपकी भी सक्रिय सहभागिता की अपेक्षा करता हूँ। यॉर्निंग यानी ऊंघाई एक ऐसी स्थिति है जो है तो सामान्य, लेकिन वर्क प्लेस पर यह मरीज को बहुत दिक्कत दे देती है। इम्प्रेशन खराब हो जाता है। कुछ लोग होते हैं, आपने देखा होगा, जो काम के वक्त में वर्क प्लेस पर अपने जहाँ जॉब कर रहे हैं वहाँ पे उनको ऊंघाई आती रहती है। ऐसे साथियों को आज हम इस सामाजिक और शारीरिक समस्या से बाहर निकालने की कुछ संभावित दवाएं आपके समक्ष लेकर उपस्थित हुए हैं। नमस्कार साथियों, डॉक्टर उमंग खन्ना होम्योपैथिक क्लिनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर से आपका स्वागत है। साथियों, आज हम बात करेंगे यॉर्निंग यानी ऊंघाई की। यॉर्निंग आजकल के वक्त में, जबकि व्यक्ति को बहुत थकान रहती है, फटीग रहती है, एक बड़ी कॉमन बात हो गई है। रात में नींद नहीं आती, सुबह उठते हैं तो जहाँ वर्क प्लेस पे जाते हैं वहाँ पे बार बार जो है ऊंघाई आने लगती है, बार बार परेशानी होने लगती है। आज हम साथियों आपको बताएंगे यॉर्निंग को कंट्रोल, मैनेज और क्योर करने की होम्योपैथी में आने वाली कुछ संभावित दवाएं। सबसे पहले साथियों जान लेते हैं यॉर्निंग होती क्या है। यॉर्निंग एक प्रक्रिया होती है बॉडी की, इनवॉलेंट्री प्रक्रिया होती है, यानी वो प्रक्रिया जिस पे हमारा कंट्रोल नहीं है, वह प्रक्रिया होती है जिसमें कि हम सांस को अंदर लेते हैं और फिर उसको तेज़ी से बाहर करते हैं। यह जो प्रोसेस होता है इसी को यॉर्निंग कहते हैं, जो कि एक कॉमन प्रोसेस है, एक आम प्रोसेस है और एक लगभग सामान्य प्रोसेस है। सिम्टम्स की बात कर लेते हैं साथियों। यॉर्निंग के सिम्टम्स: सांस को अंदर लेना और उसे इस तरह बाहर जो निकालना, मुंह खोल के उसको सांस को तेज़ी से बाहर निकालना, यही सिम्टम होता है यॉर्निंग का। कारणों की बात कर लेते हैं साथियों। यॉर्निंग का एग्जैक्ट कारण आज तक अननोन है, लेकिन साइंटिस्ट मानते हैं कि एक्स्ट्रा थकान, फटीग या स्लीपीनेस महसूस होने पे इस तरह की प्रोसेस होती है। लेकिन साथियों, समस्या है तो समाधान है। हम आपको बताएंगे यॉर्निंग को कंट्रोल, मैनेज, क्योर करने की कुछ संभावित होम्योपैथिक दवाएं साथियों कारगर हैं, लेकिन कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे न लीजिएगा। तो चलते हैं उस सफ़र पे, आपको बताते हैं यॉर्निंग को कंट्रोल, मैनेज और क्योर करने की कुछ संभावित होम्योपैथिक दवाएं। एक स्थिति आती है साथियों यॉर्निंग के केस में, ऊंघाई के केस में, कि नींद नहीं आ रही है, नींद में आदमी नहीं है, प्रॉपर स्लीप उसने रात में ली है और नींद आ भी नहीं रही है, स्लीपीनेस नहीं है, लेकिन ऊंघाई आ रही, यॉर्न हो रहे हैं। अगर ऐसी कंडीशन हो साथियों, तो ऐसी स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में दवा है एकोनिटम ने प्लस। एकोनाइट 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ली जा सकती है। यह दवा यॉर्निंग को ख़त्म करने में मदद करती है। एक स्थिति साथियों आती, खाना खाया उसके बाद ऊंघाई आने लगी। कुछ लोगों को देखा होगा आपने, कुछ मरीज ऐसे होते हैं जो जब खाना खा लेते हैं भरपेट, उसके बाद खूब ऊंघाई आती है। तो अगर यह स्थिति हो साथियों, तो इस स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में दवा है लाइकोपोडियम क्लवेटम। लाइकोपोडियम 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ली जा सकती है। यह दवा ऐसी स्थिति में मरीज को आराम देगी कि खाना खाने के बाद यॉर्निंग आती है। लाइकोपोडियम के मरीज में साथियों पेट में गैस बहुत बनती है, लोअर एब्डोमेन में गैस में गुड़गुड़ाहट होती है और गैस्ट्रिक कंप्लेंट उनके बने रहते हैं और दोपहर के 2 बजे के करीब उनकी तकलीफ़ें बढ़ती हैं। एक स्थिति आती है साथियों, खाने के घंटों बाद तक ऊंघाई आती रहती है। तो अगर यह स्थिति हो कि खाने के घंटों बाद तक ऊंघाई आती हो, तो ऐसी स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है नक्स वोमिका।
नक्स वोमिका 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ली जा सकती है। खाने के बाद जो उंघाई आने वाली स्थिति है वैसी स्थिति में यह दवा लाभ देती है। एक स्थिति साथियों आती है कि रात में बढ़िया नींद ली, सुबह नींद खुली और जब खाना खाने का वक्त आया, मील का वक्त आया, तो उस समय बड़ी उंघाई आने लगी। तो अगर यह पिक्यूलियर सिम्टम हो साथियों, तो इस सिम्टम को ठीक करने की होम्योपैथी में दवा है इग्निशिया अमारा। इग्निशिया 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ली जा सकती है। यह दवा ऐसी स्थिति में लाभ देगी जबकि खाना खाने के दौरान बहुत ज़्यादा उंघाई आती। एक स्थिति आती साथियों, इतनी ज़्यादा उंघाई आने लगी हो कि जो जबड़ा है नीचे का उसमें दर्द होने लगा और वह स्टिफ हो गया हो। अगर यह स्थिति हो साथियों, तो ऐसी स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है रस्टॉक्सिकोडेंड्रॉन। रस्टॉक्स 200 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसी स्थिति में ली जा सकती है। यह दवा ऐसे मरीज को लाभ देगी। एक स्थिति आती साथियों, शरीर के अंदर बहुत कपकपाहट हो रही हो, सर्दी लग रही हो और यॉर्निंग हो रही हो। अगर ऐसी स्थिति हो तो ऐसी स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है नैट्रम म्यूराटिकम। नैट्रम म्यूर 1 mg पावर में 3 गोली 55 मिनट के फासले पे मरीज को इस सिम्टम पे दी जा सकती है। यह दवा ऐसे मरीज को लाभ देगी। एक स्थिति साथियों आती है, दिन भर डकारें आती हों और यॉर्निंग होती हो। तो अगर इरेक्टेशंस हों, डकारें आती हों और साथ में यॉर्निंग होती हो, तो उस स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है सल्फर। सल्फर 1 mg की 3 खुराक 55 मिनट के फासले पर वीकली ली जा सकती है। यह दवा ऐसी स्थिति में मरीज को लाभ देगी। एक स्थिति साथियों आती है, बहुत ज़्यादा यॉर्निंग हो रही हो, उंघाई आ रही हो और मरीज बिल्कुल हाथ पैरों को स्ट्रेच कर रहा हो, अंगड़ाई ले रहा हो और साथ में उंघाई आ रही हो। तो अगर ऐसी स्थिति हो साथियों, तो ऐसी स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में एक संभावित दवा है चेलिडोनियम मेजस। चेलिडोनियम मेजस का मदर टिंचर 20 बूंद सुबह शाम लिया जा सकता है। यह अंगड़ाई और अंगड़ाई दोनों अगर साथ में है, यानी स्ट्रेचिंग और यॉर्निंग, तो ऐसी स्थिति में चेलिडोनियम मरीज को लाभ देती है। यह लिवर की भी बहुत अच्छी दवा है। एक स्थिति साथियों आती है, मरीज को बेचैनी रहती है, एंजाइटी रहती है, उनकी पीठ में दर्द रहता है और उनको उंघाई आती रहती है, यॉर्निंग होती रहती है। तो अगर यह 2 सिम्टम हो, बैक पेन हो और रेस्टलेसनेस हो और मरीज को यॉर्निंग हो रही हो, तो उसको ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है लिकैसिस। लिकैसिस 1 mg की 3 खुराक 55 मिनट के फासले पर ली जा सकती है। यह दवा लाभ देगी। लिकैसिस का मरीज साथियों, उसको रात में तकलीफ़ें पड़ती हैं और लिकैसिस का मरीज बोलता बहुत ज़्यादा है। यहाँ उनके मेंटल सिम्टम्स होते हैं। एक स्थिति साथियों आती है, इतनी ज़्यादा यॉर्निंग हो रही है, उंघाई आ रही है कि जबड़ा बिल्कुल जाम हो गया है, स्ट्रेच, और किसी से उसको ठीक कराना पड़ता है। वैसी स्थिति आ गई साथियों। अगर यॉर्निंग की वैसी स्थिति हो क्रॉनिक, तो उसको ठीक करने की होम्योपैथी में एक संभावित दवा आती है एमाइल नाइट्रोसम। एमाइल नाइट्रोसम 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसी स्थिति में दी जा सकती है। यह दवा ऐसे मरीज को लाभ देगी। एक स्थिति साथियों आती है, मरीज को कब्जियत रहती हो, कॉन्स्टिपेशन रहता हो और उनको यॉर्निंग बहुत ज़्यादा हो। तो अगर यह स्थिति हो कि मरीज को कॉन्स्टिपेशन रहता हो, उनको यॉर्निंग बहुत ज़्यादा हो, तो वैसी स्थिति को ठीक करने की होम्योपैथी में बहुत अच्छी दवा है प्लम्बम मेटालिकम। प्लम्बम मेट 30 पावर में 2-2 बूंद दिन में 3 बार ऐसी स्थिति में दी जा सकती है। यह दवा कब्जियत को भी ठीक करेगी और मरीज की यॉर्निंग को भी ख़त्म करेगी। ये साथियों को दवाएं थी यॉर्निंग की, उंघाई की। दवाएं साथियों कारगर है, लेकिन कोई भी दवा बिना कुशल चिकित्सक से पूछे मत लीजिएगा। हमें साथियों इंतजार रहेगा आपके कमेंट्स का, आपकी राय का। अपने कमेंट्स इस वीडियो के विषय में आप लिखेंगे तो हमारा मार्गदर्शन होगा। निवेदन करेंगे साथियों, मन में कोई क्वेरी हो तो व्हाट्सएप करिएगा। हमारे व्हाट्सएप नंबर पर आपकी बात का जवाब देने का प्रयास करेंगे और आपसे अपेक्षा करेंगे साथियों, वीडियो को शेयर करिएगा ताकि समाज में अधिक से अधिक लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके, यह बात पहुंच सके और मरीज इस कंडीशन से बाहर निकल सके। आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।